So hello brilliant students and brilliant people, how are you? So I am going to talk about the refrigerator or heat pump in a details. My beautiful channel physics and chemistry study गोयल वावा। तो आज के लेक्चर में डियर स्टूडेंट्स एंड डियर ब्रिलियंट पीपल, आज के लेक्चर में आप लेकर आए लेक्चर नंबर 10 थर्मोडायनेमिक्स से। और इस लेक्चर नंबर 10 में हम आपको डिस्कशन करने वाले हैं रेफ्रिजरेटर और हीट पंप, इसके थ्योरी पे बात किया जाएगा। उसके इस वीडियो के लास्ट में हम आपको न्यूमेरिकल बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जल्दी से पेन कापी आप निकाल लें, ठीक है, और नोट्स बनाना स्टार्ट कर दें। तो रेफ्रिजरेटर पहले हम देखते हैं, हमने हेडिंग डाला हुआ है रेफ्रिजरेटर और हीट पंप। तो इसके डिफिनेशन आप लिखेंगे कि द प्रोसेस ऑफ रिमूविंग हीट फ्रॉम अ बॉडी colder than their surrounding is called refrigerator, and the device doing is called refrigerator. Repeat again, the process of removing heat from body colder than their surrounding is called refrigeration, and the device doing is called refrigerator. यानी रेफ्रिजरेटर क्या है, यहां मैं डिफिनेशन लिखा हूं। रेफ्रिजरेटर क्या है ध्यान से समझे, जबरदस्त यहां पर कंसेप्ट बताऊंगा, फार्मूला बताऊंगा और न्यूमेरिकल बताऊंगा, ठीक है। और जितने हमारे व्यूअर हैं उन लोगों को बहुत हमारे तरफ से धन्यवाद, जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं, और जो नहीं सब्सक्राइब किए हैं वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि अच्छे से अच्छे हमको हेल्प मिले वीडियो को अपलोड करने में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, हमने बोला कि रेफ्रिजरेटर क्या होता है, क्या है। तो रेफ्रिजरेटर हम घरों में देखते हैं कि रेफ्रिजरेटर एक डिवाइस है जो ठंडा करने के काम में आता है, जो हमारे सबके घरों में है, जनरली सबके घरों में है। अब हम बात करते हैं जनरली, सिंपल सा एग्जांपल है, ये क्या करता है, इसको हम रिवर्स हीट इंजन भी कहते हैं। रिवर्स हीट इंजन हम क्यों बोलते हैं, क्योंकि हीट इंजन को हम हीट देते हैं, हीट इंजन को हम हीट देते हैं काम करने के लिए, लेकिन रेफ्रिजरेटर को हमें काम देना पड़ता है ये प्रोसेस करने के लिए, ताकि हम किसी चीज को ठंडा रख सकें। तो रेफ्रिजरेटर इसका उल्टा है, किसका, हीट इंजन का। क्योंकि हीट इंजन सोर्स से टेम्परेचर लेता है, जिसको हम हार्ट बॉडी कहते हैं। हार्ट से यह हीट को एब्जॉर्ब करता है और इंजन से होते हुए सिंक को रिजेक्ट करता है। रेफ्रिजरेटर सिंक से, इवापोरेटर से रेफ्रिजरेटर काम करता है कि रेफ्रिजरेटर सिंक से या इवापोरेटर से टेम्परेचर को एब्जॉर्ब करके हार्ट को रिजेक्ट करता है, कोलिब्रेट करता है, और हार्ट आपका एटमॉस्फेयर से क्या है, कनेक्ट है। यानी यहां पर हमने यही बात समझाने की कोशिश किया कि क्या है यह प्रोसेस करने के लिए, मतलब हम क्या करते हैं, उल्टा कनेक्शन करते हैं, ठीक है, ताकि हम किसी चीज को ठंडा रख सकें। तो रेफ्रिजरेटर हीट इंजन का एक उल्टा प्रोसेस है, इसलिए आप कह सकते हैं रेफ्रिजरेटर एक हीट इंजन का उल्टा है। हमें वर्क डन करना पड़ता है, तो हीट इंजन को हम तो वर्क देते हैं, ठीक है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि मान लीजिए यहाँ पर इवापोरेटर लगाए हैं, इवापोरेटर को रिक्वायर्ड रीजन भी कह सकते हैं। तो यह क्या करता है, इवापोरेटर से यहाँ पर इसको इलेक्ट्रिसिटी जब देंगे तो इवापोरेटर से हीट को यह कोलैबोरेट करेगा, हीट को क्या करेगा, कोलैबोरेट करेगा। कोलैबोरेट करके वह कंडेंसर को सेंड करेगा, और कंडेंसर को रिजेक्ट करेगा, और कंडेंसर एटमॉस्फेयर को क्या करेगा, एटमॉस्फेयर में हीट एनर्जी को छोड़ देगा। यानी रेफ्रिजरेटर आपका cool and maintain the temperature of the body, cool and maintain the temperature of the body lower than atmospheric
टेम्परेचर। ठीक है, यानी ये क्या करता है, इसका मेन काम है रेफ्रिजरेटर का कि किसी भी बॉडी को कोल्ड यानी मेंटेन रखना। यानी ये क्या करता है, इसका मेन काम है कोल्ड को मेंटेन रखना, यानी टेम्परेचर की किसी भी बॉडी को मेंटेन रखना। लेकिन ये जो टेम्परेचर मेंटेन रखेगा वह लोअर होगा, कम होगा एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर से। अगर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर आपका बाहर ज्यादा है तो अंदर वो उसको कम रखेगा, यानी मेंटेन रखेगा, मतलब ठंडा रखेगा। अतः रेफ्रिजरेटर का मेन काम यही है। यानी यह क्या करता है, इवापोरेटर से एनर्जी को एक्सट्रैक्ट करता है। क्या करता है, एक्सट्रैक्ट करके और इस इवापोरेटर यानी रीजन को कोल्ड करता है, ठंडा रखता है। तो हम कह सकते हैं एक्सट्रैक्ट हीट फ्रॉम कोल्ड एंड डिलीवर्ड। इससे हीट को एक्सट्रैक्ट करेगा और एक्सट्रैक्ट करके इसको क्या करेगा, पार्ट को कोल्ड करेगा और जो एनर्जी एक्सट्रैक्ट करके वह डिलीवर्ड करेगा एटमॉस्फेयर में। तो इसलिए हमने कहा कि एक्सट्रैक्ट हीट फ्रॉम कोल्ड एंड डिलीवर्ड इट टू एटमॉस्फेयर वर्क शुड बी डन ऑन अ सिस्टम। यानी ये क्या करता है, एक्सट्रैक्ट करता है हीट कोल्ड रीजन से लेकर उसको डिलीवर कर देता है, किसमें, एटमॉस्फेयर में। इस पर हमें काम करना पड़ता है, यानी इसको इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ेगा, यानी इलेक्ट्रिसिटी हमें देनी पड़ती है, तभी हमारा रेफ्रिजरेटर काम करता है। देखते हैं इसके प्रोसेस को, ध्यान से समझिए। यहां पर इसके प्रोसेस को देखते हैं, क्या है इसका प्रोसेस। यहां पर हमने एक इवापोरेटर लिया, क्या लिया, यहां पर एक इवापोरेटर लिया, इसको हम रिक्वायर्ड रीजन कहेंगे। और इस इवापोरेटर रीजन से, यानी हमारे पास इवापोरेटर होता है जो हमारा रिक्वायर्ड रीजन है, जो हमें ठंडा रखता है। यानी यहां से हम हीट कोलैबोरेट करते हैं, यहां से हीट हम कोलैबोरेट करते हैं, यहां से हम हीट कोलैबोरेट करते हैं। ये काम हमारा कंप्रेसर करता है, ये काम हमारा कंप्रेसर करता है, जो रेफ्रिजरेंट को सर्कुलेट करता है, जो रेफ्रिजरेंट को सर्कुलेट करता है। यानी यहां से हीट कोलैबोरेट करके कंप्रेसर द्वारा रेफ्रिजरेंट को सर्कुलेट कराता है और रेफ्रिजरेंट से हीट क्या करता है, कंडेंसर को रिजेक्ट कर देता है, यानी कोल्ड से हॉट क्या कर देता है, रिजेक्ट कर देता है। आपका एक सेकेंड, यानी ध्यान से फिर से समझिए, हमने क्या बार बता रहा कि ये जो इवापोरेटर है, ये हमारे पास जो इवापोरेटर होता है, जो हमारा रिक्वायर्ड रीजन है, जो हमें ठंडा रखता है, यानी किसी बॉडी को जब फ्रिज के अंदर रखेंगे उसको ठंडा रखता है। यहां से हम हीट कोलैबोरेट करते हैं, यानी यहां से हीट को कोलैबोरेट करता है या कोलैबोरेट करते हैं, और ये काम हमारा कंप्रेसर करता है, जो रेफ्रिजरेंट को सर्कुलेट कराता है। तीसरी बात, सर्कुलेट कराता है, यानी यहां से सर्कुलेट कराएगा तो क्या होगा, यहां से Q2 को कोलैबोरेट करेगा। तीसरी बात, जब Q2 को कोलैबोरेट करेगा तो ये जो रेफ्रिजरेंट इवापोरेटर से हीट लेने के बाद हीट को डिस्चार्ज कर देता है, किसके पास, कंडेंसर के पास। अब कंडेंसर आपका यानी फ्रिज के पीछे जो होता है, वह कंडेंसर क्या करता है, कंडेंसर हमारा कनेक्ट होता है एटमॉस्फेयर से, यह कंडेंसर सारी हीट एटमॉस्फेयर को दे देता है ना, सारी हीट एटमॉस्फेयर को दे देता है।
जो सारी हीट इसने रिजेक्ट किया किसको, कंडेंसर, वह रिक्वायर्ड रीजन में होता है, इवापोरेटर में होता है। ठीक है, तो ये प्रोसेस है। चलिए हम इसको थ्योरेटिकली समझते हैं। यहां पर हमने ऐसे ही फिगर बनाता हूं। चलिए ये हो गया, और यहां पर हमने कोल्ड बॉडी ले लिया, सिंक बॉडी लिया, कोल्ड बॉडी को टेम्परेचर को T2 मान लें, और हॉट बॉडी के टेम्परेचर को आप क्या मान लें, T1 मान लें। ये हॉट बॉडी, तो यहां पर ये प्रोसेस है, ध्यान से समझिए। कोल्ड बॉडी को T2 कहा, हॉट बॉडी को T1 कह लें, यहां Q2 और यहां पर क्या कर लें, Q1। हीट इंजन में जस्ट इसका उल्टा था। Q1 यह जो है इंजन हॉट से सोर्स से हीट एब्जॉर्ब करता था, और Q2 सिंक को रिजेक्ट करता था। यहां से कोल्ड बॉडी से हीट को यह क्या कर रहा है, कंप्रेसर आपका यहां पर क्या कर रहा है, कंप्रेसर या रेफ्रिजरेंट सर्कुलेट कर रहा है, और जो सर्कुलेट कर रहा है इस कोल्ड बॉडी से हीट को क्या कर रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है। हीट को आप क्या कर रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है। यानी हमारे पास जो इवापोरेटर होता है, जो हमारा रिक्वायर्ड रीजन है, जो हमें ठंडा रखता है, तो यहां से हम हीट कोलैबोरेट करते हैं। यानी ये रेफ्रिजरेटर, ये इंजन हीट को कोलैबोरेट करके और डिस्चार्ज करेगा किसको, कंडेंसर को, यानी हॉट बॉडी को। हॉट बॉडी आपके रेफ्रिजरेटर में पीछे रूम के एटमॉस्फेयर से कनेक्ट है, तो वह हॉट बॉडी यानी जिससे हमने यहाँ समझाया कंडेंसर, यह कंडेंसर द्वारा एटमॉस्फेयर में हॉट बॉडी को रिजेक्ट कर देता है। ठीक, हीट इंजन का क्या है, उल्टा है। ठीक है, तो अब देखिए कोल्ड बॉडी यानी T2 माना, तो यहां नीचे हमारी कोल्ड बॉडी है, यहां से हमने हीट को निकाला, और जब हीट यहां से निकालेगा ये इंजन, इसको एक्सेप्ट करेगा, खींचेगा, एब्जॉर्ब करेगा, तो ये बॉडी क्या होगी, ठंडा होगी। ये बॉडी क्या होगी, ठंडा होगी। इसका मतलब यह Q2 क्या कर रहा है, कोल्ड बॉडी से, यानी ये इंजन Q2 द्वारा, यानी Q2 को क्या कहेंगे, एक्सट्रैक्ट, या हीट एक्सट्रैक्ट कर लेगा। ये हीट क्या कर लेगा, एक्सट्रैक्ट कर लेगा, हीट एक्सट्रैक्ट करेगा, जिसको Q2 से रिप्रेजेंट किया। तो हीट एक्सट्रैक्ट कर लेता है, और रेफ्रिजरेंट के थ्रू, कंप्रेसर के थ्रू डिस्चार्ज व रिजेक्ट कर देता है किसको, हॉट बॉडी को। हॉट बॉडी को क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। ठीक है, इसका मतलब ध्यान से समझें। और इसको हम क्या करते हैं, यहां पर वर्क डन करना पड़ता है, यानी इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ता है। यहां पर इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ता है। यहां पर जब इलेक्ट्रिसिटी देंगे तो यह क्या करेगा, हमें यहाँ इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ता है। तो इलेक्ट्रिसिटी जब देंगे तो इससे इवापोरेटर से हीट को क्या करेगा, कोलैबोरेट करेगा, और कोलैबोरेट करके इधर क्या करेगा जाएगा, कंडेंसर को डिस्चार्ज कर देगा। यानी यहां से ये जब इसको हीट एनर्जी जब देंगे, इलेक्ट्रिसिटी जब देंगे, इसको जब इलेक्ट्रिसिटी आप देंगे, तो यह क्या करेगा, कोल्ड बॉडी जो नीचे यहाँ पर बनाए हुए फिगर में, यह कोल्ड बॉडी है, और यहां से यह हमें हीट को निकालता है और टेम्परेचर को क्या करता है, कम करता है। तभी तो ये रेफ्रिजरेटर के अंदर जो भी सामान रखते हैं, जो चीजें रखते हैं, वो क्या होता है, आपका कोल्ड होता है। यानी कह सकते हैं कि यहाँ पर हम जो निकल रहा है हीट एनर्जी, इसको कह सकते हैं हीट एक्सट्रैक्टेड। यहां से हीट एक्सट्रैक्टेड कर लेता है, और हीट एक्सट्रैक्ट करके रेफ्रिजरेंट के थ्रू या कंप्रेसर के थ्रू डिस्चार्ज या रिजेक्ट कर देता है किसको, हॉट बॉडी। तो इस पर जो हमने इससे एनर्जी लेकर और जो हॉट बॉडी को एनर्जी दिया, तो इसको हम कहेंगे हीट एनर्जी,
जिसे हम Q1 कह रहे हैं, और यहाँ पर इसका मतलब कि Q1 इज इक्वल टू W प्लस क्या हो गया Q2 अकॉर्डिंग टू कंजर्वेशन ऑफ अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो हम कह सकते हैं W इज इक्वल टू Q1 माइनस Q2 बोल सकते हैं। ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर मैं लिखा हूं, ध्यान समझिए कि हीट इज एब्जॉर्ब एट अ लो टेम्परेचर, यानी लो टेम्परेचर मतलब कोल्ड बॉडी से ये हीट को जब इसको एनर्जी देंगे, इलेक्ट्रिसिटी देंगे, तो कोल्ड बॉडी से रेफ्रिजरेटर क्या करेगा, यहाँ पर मैं लिखा हूं हीट इज एब्जॉर्ब एट अ लो टेम्परेचर, यानी लो टेम्परेचर कौन है, कोल्ड बॉडी है T2 है, तो कोल्ड बॉडी से हीट को क्या करेगा, यह एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्ब कर क्या करेगा, रेफ्रिजरेंट के थ्रू और कंप्रेसर के थ्रू रिजेक्ट करेगा, किसको, हॉट बॉडी को। इसलिए हमने क्या किया, लिखा कि एंड रिजेक्टेड एट अ हायर टेम्परेचर, हायर टेम्परेचर मीन्स हॉट बॉडी दैट इज T1 with the help of external mechanical work। अब एक्सटर्नल मैकेनिकल वर्क आपका क्या है, ये जो आप इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं इसको, यही एक्सटर्नल मैकेनिकल वर्क। ठीक है। दस रेफ्रिजरेटर इज अ हीट इंजन वर्किंग बाय वाट एंड हेंस इट इज आल्सो कॉल्ड हीट पंप। The working substance used in a refrigerator is called refrigerant। इस वर्किंग को ही हम क्या कहते हैं, रेफ्रिजरेंट कहते हैं। आई बात समझ में। तो ये रहा इसका प्रिंसिपल, इस प्रिंसिपल पर यह काम करता है। ठीक है। यह कोल्ड बॉडी से हीट को क्या करता है, एक्सट्रैक्ट करता है, और रेफ्रिजरेंट के थ्रू, कंप्रेसर के थ्रू डिस्चार्ज कर देता है, रिजेक्ट कर देता है, किसको, हॉट बॉडी को। हॉट बॉडी आपका रूम के एटमॉस्फेयर से अटैच रहता है, तो हॉट बॉडी रूम के एटमॉस्फेयर को क्या कर देता है, रिजेक्ट कर देता है, छोड़ देता है। ठीक है। तो इस तरह से यहाँ रखा हुआ कोई भी बॉडी को यह रेफ्रिजरेटर क्या कर देता है, ठंडा कर देता है। अब हम कहें कि लेट कैपिटल Q1, तो कैपिटल Q1 तो हीट एनर्जी रिजेक्ट कर रहा है रेफ्रिजरेटर, तो कह सकते हैं कि बी द हीट एनर्जी, इसको हीट एनर्जी बोल रहे हैं, हीट एनर्जी। तो लेट कैपिटल Q1 बी द हीट एनर्जी रिजेक्टेड टू द हॉट बॉडी, या रिजेक्टेड कोलैबोरेट करके रिजेक्ट कर रहा है, सेंड कर रहा है, डिस्चार्ज कर रहा है, किसको, कंडेंसर के पास। ठीक है। तो इसलिए लिख सकते हैं लेट Q1 बी द हीट एनर्जी रिजेक्टेड टू द हॉट बॉडी, रिजेक्टेड टू द हॉट बॉडी, ये हॉट बॉडी को रिजेक्ट किया। तो इसके बाद आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, Q1 इज इक्वल टू W प्लस Q2, तो देयरफॉर W इज इक्वल टू Q1 माइनस Q2। ये मिला, वर्क डन आपको करना पड़ेगा। अब हम लोग देखते हैं इसका COP देखते हैं। COP कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, तो COP कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का फॉर्मूला होगा डिजायर्ड आउटपुट अपॉन रिक्वायर्ड इनपुट, डिजायर्ड आउटपुट अपॉन रिक्वायर्ड इनपुट।
नोट करते चले। यानी COP कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस को हमने क्या बोला, इट इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ डिजायर्ड आउटपुट, ठीक है, टू द रिक्वायर्ड इनपुट, और क्या बोल सकते हैं, हीट एक्सट्रैक्टेड, तो हीट को एक्सट्रैक्ट कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है, कहां से, कोल्ड बॉडी से। तो कोल्ड बॉडी को हीट से एब्जॉर्ब करके कंप्रेसर के थ्रू, रेफ्रिजरेंट के थ्रू हॉट बॉडी को रिजेक्ट कर दे रहा है। हॉट बॉडी आपका रूम के एटमॉस्फेयर से कनेक्ट है, तो वह हॉट बॉडी एटमॉस्फेयर में हीट को क्या करता है, सेंड करता है। तो एक तरह से यह ठंडे के दिन में, ठंडा का मौसम है, देखिए पहना हुआ हूं, तो ठंडे के मौसम में एक तरह से आपके रूम में यह रूम हीटर का भी काम कर रहा है, ठीक है। अच्छा, तो हम यहां पर लिख सकते हैं, यहां से देखिए हीट एक्सट्रैक्टेड लिखा हूं, यानी Q2 को क्या कहेंगे, हीट एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम कोल्ड बॉडी, हीट एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम कोल्ड बॉडी डिवाइड बाय कोल्ड बॉडी डिवाइड बाय वर्क डन ऑन द रेफ्रिजरेंट, वर्क डन, ये इसको बोल रहा है W को, वर्क डन ऑन द रेफ्रिजरेंट, वर्क डन ऑन द रेफ्रिजरेंट, चलिए ठीक है, वर्क डन ऑन द रेफ्रिजरेंट, ठीक है, यानी हीट एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम अ कोल्ड बॉडी, तो यही है ना, यही रेफ्रिजरेंट है, हीट को एक्सट्रैक्ट कर रहा है, किससे, कोल्ड बॉडी से, तो इसे आप क्या कहेंगे, Q2। और ये रेफ्रिजरेंट जो एनर्जी दे रहा है, मैकेनिकल एनर्जी, वह क्या है, W है। COP कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, अरे परफॉर्मेंस, इसको आप रिप्रेजेंट करेंगे ई से, ध्यान समझे। अब ओवर इज इक्वल टू आप लिख सकते हैं Q2 अपन W इज इक्वल टू लिखेंगे Q1 माइनस, तो यहां से फॉर्मूला बना, यानी ये Q2 अपन W, एक ये फॉर्मूला भी ना, एक और देखिए बेहतरीन रिलेशन बताता हूं, लिखिए सिंस Q2 अपन Q1 T2 अपन T1, ये फार्मूला कार्नाट इंजन में भी यूज किया हमने, हीट इंजन में भी यूज किया, रेफ्रिजरेटर में भी यूज कर रहा है ये रिलेशन, ठीक है। अब देखिए, यानी यहां पर हम लिख सकते हैं Q2 इज इक्वल टू T2 अपन T1 इंटू Q1, Q2 की वैल्यू यहां पर पुट कर दें दोनों जगह पर, ओवर COP आर रिप्रेजेंटेड बाय कैपिटल E, तो क्या करेंगे, Q2 T2 अपन T1 इंटू Q1, यानी T2 इंटू Q1 अपन क्या हमने लिखा, T1, Q1 को Q1 रहने दिया, Q2 की जगह फिर रखा T2 इंटू Q1 अपन T1। अब देखा जाए T2 इंटू Q1 T1, Q1 यहां से कॉमन ले ले, बचा 1 माइनस T2 अपान T1 ओवर T2, Q1 से Q1 कैंसिल अपान T1, इसका से मल्टीप्लाई कर दे T1 माइनस T2 अपान T1, T1 माइनस T2 अपान T1, ओ सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे यहां पे तो मिलेगा T1 माइनस T2 अपान T1। अब ये T1 से T1 क्या हो जाएगा, कैंसिल, यानी E का फॉर्मूला
देखिए Q2/W इज इक्वल टू Q2/Q1 माइनस Q2 इज इक्वल टू T2/T1 माइनस T2। ठीक है, इसको क्या बोलेंगे? COP बोलेंगे, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। Q2 को हमने लिख दिया है, क्या बोलेंगे? एक्सट्रैक्टेड हीट एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम अ कोल्ड बॉडी, हीट extracted from cold body। और Q1 को आप क्या कहेंगे? हीट एनर्जी, जो हार्ट को रिजेक्ट कर दे रहा है, दे रहा है हीट एनर्जी, रिजेक्ट कर दे रहा है हार्ट बॉडी को। और हार्ट बॉडी एटमॉस्फेयर से कनेक्ट है, एटमॉस्फेयर से बाहर निकल जा रहा है, तो इसलिए रेफ्रिजरेटर इस तरह से यूज होता है। अब इस पे क्वेश्चन देखते हैं, इसको जल्दी से आप नोट कर लें, उसके बाद हम लोग देखते हैं न्यूमेरिकल कैसे पूछा हुआ है। नीट में एक क्वेश्चन देखते हैं नीट का, नोट कर लें और इसको बेहतरीन तरह से समझने के लिए आपको लेक्चर नंबर 8 देखना पड़ेगा। लेक्चर नंबर 8 में हम आपको बताए हैं हीट इंजन। और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें हमारे डियर व्यूअर। आप लोग हमारे लिए क्या है? भगवान है। जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं पढ़ने वाले, कोचिंग से लेकर यूट्यूब से लेकर और स्कूल तक, सारे स्टूडेंट्स हमारे लिए क्या है? भगवान है। सबको बहुत ढेर सारे हमारे तरफ से नए साल आने वाले जो है उसके लिए ढेर सारे बधाई हो। और आप मेहनत करके, जबरदस्त मेहनत करें, तबातोड़ मेहनत करके आप आगे बढ़ें। सफलता आपकी चरण चूमेगी, उसके कलर विवग्योर हो सकते हैं। ठीक है, और एग्जाम के भी डेट आ गए हैं, प्रैक्टिकल के भी डेट आ गए हैं, उसमें भी हम लोग को जाना है एग्जाम प्रैक्टिकल लेने। ठीक है, तो नोट हो गया, तो क्वेश्चन देखते हैं हम। ठीक है, आइए। क्वेश्चन में कह रहा है कि इफ द COP ऑफ अ रेफ्रिजरेटर, इफ द COP ऑफ द रेफ्रिजरेटर, COP मतलब कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, इज 5 and operate at a room temperature and operate at room temperature 27 डिग्री सेंटीग्रेड। ऑपरेट कर रहा है कि रूम का टेम्परेचर जो है 27 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो पूछ रहा है कि देन फाइंड आउट टेम्परेचर इनसाइड द रेफ्रिजरेटर। रेफ्रिजरेटर के अंदर जो बॉडी रखी गई है उसका टेम्परेचर, यानी कोल्ड वाले, तो कोल्ड बॉडी को हमने क्या माना था? टेम्परेचर T2। और हॉट बॉडी को टेम्परेचर क्या माना था? T1 माना था। तो हॉट बॉडी दैट इज रूम टेम्परेचर। आई बात समझ में? तो देन फाइंड आउट टेम्परेचर inside refrigerator, यानी रेफ्रिजरेटर के अंदर का टेम्परेचर पूछ रहा है। COP दे चुका है और हॉट टेम्परेचर दे चुका है। ऑप्शन में यहाँ पर था 23 डिग्री सेंटीग्रेड, 25 डिग्री सेंटीग्रेड, सी ऑप्शन -23 डिग्री सेंटीग्रेड, -23 डिग्री सेंटीग्रेड, बी ऑप्शन -25 डिग्री सेंटीग्रेड।
तो सॉल्यूशन समझते हैं। देखिए बहुत सुंदर सा है क्वेश्चन, आप जल्दी से उतार लें और जो बच्चे उतार लिए हैं वीडियो को पॉज करके सॉल्व करें, देखते हैं कौन सा आंसर इसमें का सही है आपका। सॉल्व करें, होएगा बात। हाँ, इसको मैं फॉर्मूला को रहने देता हूं। सीओपी क्या आया, सीओपी क्या आया, सीओपी आया Q2 अपन W इज इक्वल टू Q2 अपन Q1 माइनस Q2 इज इक्वल टू T2 अपन T1 माइनस T2। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन को। सीओपी दे दिया है यानी ई, सीओपी को किससे रिप्रेजेंट किया हमने, ई से, तो ई दे दिया है 5, T1 को हमने, T1 को दे दिया क्वेश्चन में 27 डिग्री सेंटीग्रेड, इसमें 273 डिग्री मतलब केल्विन में बनाने के लिए हमने ऐड कर दिया, तो ये आ गया कितना कितना 300 केल्विन आ गया। ठीक है, T2 तो आपको पूछ रहा है, T2 क्या है, कूल्ड के बॉडी का टेम्परेचर है, यानी रेफ्रिजरेटर के अंदर के टेम्परेचर को हम T2 से रिप्रेजेंट किया हमने। ठीक है, अब देखिए यहां पर फॉर्मूला COP इज इक्वल टू, एक फॉर्मूला आया था T2 अपन T1 माइनस T2, ये वैल्यू दे दिया है 5, ये वैल्यू फाइंड करनी है, ये वैल्यू आ गया 300, ये हो गया T2, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे आप, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जाएगा 1500 माइनस 5 T2 इज इक्वल टू T2, इसको उधर ले जाओगे भैया, आप इसको उधर ले जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, क्वांटिटी ऐड हो जाएगा, ये महात्मा जी ऐड हो जाएंगे, तो 5 और 1 कितना हो जाएगा, 62 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 1500 हो जाएगा। ठीक है, यानी 1500 इज इक्वल टू 62 आया। अब यहां से T2 इज इक्वल टू 1500 अपन 6 करेंगे, आ जाएगा 250 केल्विन। तो हमारा ऑप्शन केल्विन में है नहीं, हमारा ऑप्शन तो डिग्री सेंटीग्रेड में है, तो 215 में केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में चेंज करने के लिए 273 से सब्ट्रैक्शन करेंगे, और कोई वैल्यू डिग्री सेंटीग्रेड में दिया है उसको केल्विन में बनाते हैं, तो उसमें 273 से हम लोग क्या करते हैं, प्लस करते हैं। चलिए देखते हैं यहां पर, तो T2 इज इक्वल टू कितना है, 250 आया, इसमें से 273 माइनस कर देंगे, ये आ जाएगा -23 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये आपका इस तरह से ये न्यूमेरिकल आया। ठीक है, और अगला नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं, ये तो सॉल्यूशन हुआ, एक क्वेश्चन और देखते हैं क्या है, कैसे है, क्या नहीं है, इसको जल्दी से उतार लें। ठीक है, ये थोड़ा सा मैं कैमरा सही कर लूं। हाँ, तो इस तरह से ये क्वेश्चन उतार लिए हैं, नोट कर लिए हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, ठीक उसी तरह से है, इसको भी नीट में पूछ चुका है, आपके नीट एग्जाम में पूछ चुका है। अगला क्वेश्चन कह रहा कि रेफ्रिजरेटर फ्रीज 5 kg ऑफ वाटर, एक रेफ्रिजरेटर है, फ्रिज है, 5 kg वाटर को 0 डिग्री सेंटीग्रेड से आइस में चेंज कर रहा है, मतलब आइस में चेंज कर रहा है इन अ टाइम इंटरवल ऑफ 20 मिनट्स, टाइम इंटरवल ऑफ 20 मिनट्स। एज्यूम दैट रूम टेम्परेचर, यहाँ पर भी रूम टेम्परेचर दिया था, रूम टेम्परेचर को T1 कहते हैं, तो एज्यूम दैट रूम टेम्परेचर इज 20 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी रूम टेम्परेचर का मतलब T1 इज इक्वल टू 20 डिग्री सेंटीग्रेड। कैलकुलेट द मिनिमम पावर नीडेड, यानी पावर पूछ रहा है कि कितना पावर आपका यहाँ पर नीडेड करेगा, लगेगा इसमें। ठीक है, तो यहाँ पर आपको हार्ड टेम्परेचर को हमने डस्टर का रखिए, यहाँ हमने हार्ड टेम्परेचर को T1 मान लिया, और कोल्ड टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड क्या मान लेंगे, T2। तो यहाँ पर T2 मान लिए, इसको केल्विन में चेंज करें, 273 ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 3, 7 और 2 जोड़ दें 9 हो जाएगा, यानी 293 केल्विन। यहाँ 0 प्लस 273 इज इक्वल टू 273 केल्विन हो गया। अब यहाँ तो हार्ड टेम्परेचर और कोल्ड टेम्परेचर, यहाँ पर देखिए T1 और T2, तो T2 पूछा था, T1 दिया था, यहाँ पर T1 और T2 आपका दोनों दिया हुआ है,
T1 और T2 दोनों क्या है, दिया हुआ है। दूसरी बात, जो यह हीट एनर्जी हीट एक्सट्रैक्ट करेगा रेफ्रिजरेटर्स के थ्रू, या हम कह सकते हैं कंडेंसर, सॉरी इसको हम क्या बताए थे, एक और बात आपको बताए थे कि जो हीट एक्सट्रैक्ट कर लेता है रेफ्रिजरेंट, यानी रेफ्रिजरेंट के थ्रू हीट को एक्सट्रैक्ट करके रिजिड करता है हॉट बॉडी को, यानी रेफ्रिजरेंट के थ्रू या कंप्रेसर के थ्रू, ठीक है। तो जिसको एक्सेप्ट करके, मतलब लेने के बाद, और रेफ्रिजरेंट कंडेंसर को या हॉट बॉडी को रिजेक्ट करता है, उसको हम Q2 कहते हैं। उसको एब्जॉर्ब करके मैकेनिकल एनर्जी वर्क करके उसको कोल्ड से टेम्परेचर खींचकर और उसको फिर किसको सेंड कर देता है, हॉट बॉडी को रिजेक्ट कर देता है। तो हॉट बॉडी को रिजेक्ट करके Q1 से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसका मतलब ये पानी 5 kg का किस में है, फ्रिज के अंदर है, तो यानी वहां से तो वहीं से ना एनर्जी लेगा, तो Q2 कहेंगे। और उसको लेटेंट हीट यानी m इंटू क्या कर दें यल, ये 5 kg हो गया, और यल लेटेंट हीट ऑफ वाटर मान लीजिए यहाँ पर रखते हैं 80 किलो जूल कैलोरी पर केजी, ये हमने ले लिया यल की वैल्यू, ठीक है। तो यल की वैल्यू यहाँ पर किलो जूल कैलोरी पर केजी ले लिया। अब यहाँ से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 0 हो जाएगा, ये हो जाएगा 40, यानी ये मिलेगा, और केजी से केजी क्या हो जाएगा आपका, कैंसिल हो जाएगा केजी से केजी, यानी यहाँ पर किलो कैलोरी बचेगा, ठीक है। दूसरी बात क्या पूछ रहा है, टाइम दे दिया यहाँ पर, देखिए टाइम 20 मिनट्स टाइम दे दिया है, और फाइंड क्या करना है, पावर। तो पावर इक्वल टू फॉर्मूला होता है वर्क अपॉन टाइम होता है। तो पहले चीज ये है कि हम लिखेंगे E इज इक्वल टू Q2 अपॉन W इज इक्वल टू T2 अपॉन T1 माइनस T2। तो हमें ये भी पता है, ये भी पता है, ये भी पता है। हमको अगर वर्क पता हो जाता तो पावर इज इक्वल टू फॉर्मूला होता है वर्क अपॉन टाइम, एनर्जी अपॉन टाइम, तो हमें पावर भी निकल जाता। इसका मतलब हम इन दोनों फार्मूला को यूज करेंगे, यानी Q2 के जगह पर लिख लेते हैं 400 अपॉन W मुझे चाहिए, यहाँ पर T2 के जगह पर यूज करते हैं हम क्या, तो ये हो जाएगा 273 अपॉन T1, 293 माइनस 273। यहां से आप सब्ट्रैक्शन करते हुए इस वैल्यू को लाएंगे, तो 293 माइनस 273 करेंगे, ठीक है। फॉर्मूला सही से आप लिखें, आप ये देखिए फॉर्मूला गलत लिख रहे हैं, ठीक है। यानी यहां से हम W को अगर निकालना चाहते हैं, W को फाइंड करना चाहते हैं, तो W को कैसे निकालेंगे, तो पहले इसमें से इसको सब्ट्रैक्शन कर दें। 293 में से 273 को आप सब्ट्रैक्शन करेंगे तो आपकी वैल्यू कितना आएगी, ये देखिए यहां पर 273 डिवाइड बाई, यहां देखिए 330 हो जाएगा, और 9 में से 7 घटाएंगे 2 बचेगा, यानी 20 हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि W यानी W इज इक्वल टू 400, इस 20 को मल्टीप्लाई कर दें अपॉन 273 आ जाएगा। अब इसको आप कटा लेंगे 0 0 0 0, ठीक है। 0 8 अपॉन 273, तो 273 से कैलकुलेट करके देखिए 270 कितना आ रहा है आपका, 273 से कैलकुलेट कर रहे हैं आप 8000 में, तो कितना आ रहा है वैल्यू 29.3 किलो कैलोरी, 29.3 किलो कैलोरी है, ये वर्क डन मिला आपको, ठीक है। ये किलो कैलोरी में आया है, इसको जूल में चेंज कर लें, तो जूल में चेंज करने के लिए 29.3 इंटू 4.2, 4.18 भी होता है, इंटू 10 का पावर 3 जूल,
तो जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे 29.3 इंटू 4.2 न्यूटन पावर 3 को, तो ये कितना आ जाएगा 123 आ जाएगा। 123 इंटू 10 पावर 3 जूल, 123 इंटू 10 का पावर 3 जूल आ जाएगा। अब यहाँ से हम लोग फार्मूला लगा सकते हैं यहाँ से वर्क डन का, ठीक है। तो ये हो गया वर्क डन 123 इंटू 10 का पावर 3 डिवाइड बाई कितना दिया था मिनट 20, और ये हो जाएगा 60। यहाँ पर 123 इंटू 10 का पावर 3 और ये हो जाएगा 12, और ये 2 ऊपर जाएगा तो 3 में से 2 निकलेगा तो कितना बचेगा 1, क्योंकि ये हो जाएगा 1200। तो 1 2 3 इंटू 10 का पावर 3 माइनस 2 डिवाइड बाई 12, ये हो जाएगा 1 बचेगा। तो 1 2 3 0 आप डिवाइड बाई 12, तो 12 से डिवाइड करेंगे 1 2 3 0 में, ठीक है। डिवाइड करते हैं किस तरह से 12 से, ठीक है। 12 बन जा 12, कैंसिल हो जाएगा 3 बचेगा। अब भाग नहीं होगा, डिवाइड नहीं हो सकता है, 3 उतर गया है और एक 0 है, 10 बार ही ले जाएं, ठीक है। तो 120, ये 3 कैंसिल हो जाएगा, अब बचेगा 0, ठीक है। तो अब इसको देखें 2 बार ले जाएं, 24, 30 में से 24 जाएगा, कितना बचेगा 6। अब डिवाइड नहीं होगा तो पॉइंट रख के यहाँ पर कितना रख देंगे 0। हमको लग रहा है कि ऑप्शन सी सही है, और हो जाएगा ये, ठीक है। तो इस तरह से ऑप्शन आपका कौन सा सही हुआ, सी, यानी ये आ गया 102.5 वाट आ गया। तो इस तरह से आपका यह लेक्चर नंबर 10 रहा, ठीक है। जल्दी से नोट कर लें, और भी इससे हम लोग 1-2 टॉपिक रह गया है थर्मोडायनेमिक्स से, ठीक है। और उसके बाद हम थोड़ा सा नेक्स्ट चैप्टर की बात करेंगे, या तो फिजिक्स में या तो केमिस्ट्री में। 12th की भी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ, थोड़ा ठंडा भी बहुत चल रहा है, ठीक है। तो ओके, बेस्ट ऑफ लक।